स्टार किंगडम में आपका स्वागत है। पक्षी आसमान में उड़ने वाले सुंदर जीव होते हैं। इनके पंख, चोंच और पंजे होते हैं। ये पेड़ों पर बसेरा करते हैं। स्पैरो यानी गौरैया। स्पैरो यानी गौरैया। गौरैया एक छोटी सी प्यारी चिड़िया होती है। यह आमतौर पर घरों के आसपास और बगीचों में देखी जाती है। गौरैया की छोटी चोंच और हल्का भूरा रंग होता है। यह बहुत चुलबुली और समाज प्रिय होती है। डव यानी फाख्ता। डव यानी फाख्ता। फाख्ता एक सुंदर और शांति प्रिय पक्षी होता है। इसे हिंदी में फाख्ता या अंग्रेजी में डव भी कहते हैं। फाख्ता अक्सर गांवों और खुले इलाकों में दिखता है। पीकॉक यानी मोर। पीकॉक यानी मोर। मोर एक खूबसूरत और रंगीन पक्षी है। इसके पंख पर शानदार रंग और आंखों जैसे पैटर्न होते हैं। मोर खासकर भारत में पाया जाता है और इसे राष्ट्रीय पक्षी भी कहा जाता है। क्रो यानी कौवा। क्रो यानी कौवा। कौवा एक काला और चालाक पक्षी होता है। इसका रंग पूरी तरह से काला होता है और इसकी आवाज भी खास होती है। कौवा अक्सर शहरों और गांवों में देखा जाता है और यह अपनी बुद्धिमत्ता और सामाजिक व्यवहार के लिए जाना जाता है। पिजन यानी कबूतर। पिजन यानी कबूतर। कबूतर एक सामान्य और शांति प्रिय पक्षी होता है। कबूतर अक्सर शहरों और गांवों में देखा जाता है। इसकी चाल धीमी और चलने में आरामदायक होती है। पैरट यानी तोता। पैरट यानी तोता। तोता एक बहुत ही रंगीन और दिलचस्प पक्षी होता है। इसके पंख आमतौर पर हरे रंग के होते हैं। ये पक्षी अपनी बोलने की क्षमता के लिए प्रसिद्ध होते हैं और आसानी से कुछ शब्द या वाक्य सीख सकते हैं। ईगल यानी बाज। ईगल यानी बाज। बाज एक शक्तिशाली और तेज उड़ने वाला पक्षी होता है। इसके पंख लंबे और मजबूत होते हैं। बाज की तेज नजरें उसे दूर से अपने शिकार को देखने में सक्षम बनाती हैं। यह आमतौर पर पहाड़ी इलाकों में पाया जाता है। आउल यानी उल्लू। आउल यानी उल्लू। उल्लू एक रात का पक्षी होता है जो अपने अच्छे रात दृश्य और शिकार की क्षमता के लिए जाना जाता है। इसके बड़े और गोल आकार के सिर के साथ बड़ी बड़ी आंखें होती हैं जो रात में देखने में मदद करती है। फ्लैमिंगो यानी राजहंस। फ्लैमिंगो यानी राजहंस। राजहंस एक सुंदर और लंबे पैरों वाला पक्षी है। इसके पंख गुलाबी या नारंगी रंग के होते हैं जो इसे और आकर्षक बनाते हैं। राजहंस ज्यादातर झीलों, तालाबों और दलदली क्षेत्रों में पाया जाता है। वुडपेकर यानी कटफोड़ा। वुडपेकर यानी कटफोड़ा। कटफोड़ा एक छोटा और तेज चोंच वाला पक्षी होता है। इसकी चोंच और गर्दन बहुत ताकतवर होती है जिससे यह पेड़ की लकड़ी में छेद कर सकता है। यह पक्षी आमतौर पर जंगलों और पेड़ वाले क्षेत्रों में पाया जाता है। वाल्चर यानी गिद्ध। वाल्चर यानी गिद्ध। गिद्ध एक बड़ा और शक्तिशाली पक्षी होता है। गिद्ध के पंख बड़े और मजबूत होते हैं जिससे यह लंबी दूरी तक उड़ सकता है। गिद्ध आमतौर पर पहाड़ी इलाकों और जंगलों में पाया जाता है। ब्राइट स्टार किंगडम देखने के लिए धन्यवाद। सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर करें।